ये है टाटा हिताची का लोडर जिसमें कमिंस का QSB 6.7 इंजन लगा हुआ है। इस इंजन से अब नॉर्मल साउंड आ रहा है। आइए चेक करते हैं। टर्बो चार्जर का कनेक्शन खोलने के बाद टर्बो चार्जर का कंप्रेसर ब्लेड और शाफ्ट टूटा हुआ मिला। अब टर्बो चार्जर को रिप्लेस करना पड़ेगा।